तो गाइज आपने बचपन में सांप सीढ़ी का गेम तो बहुत ज्यादा खेला होगा। और कैसे भूल सकते हैं हम सांप सीढ़ी का वो गेम। इतना मजा आता था वो इंडोर गेम खेलने में। लेकिन अब दुनिया इतनी स्मार्ट और डिजिटल हो गई है कि हमें इन गेम्स को डिजिटली खेलना पड़ता है, और डिजिटली हमारे लिए गेम्स एक्सेसिबल नहीं थे। जी हाँ, नहीं थे, अब हो चुके हैं। तो आज मैं बात करने वाला हूं केएम लैब्स के ही एक और नए गेम, पहले हैंड क्रिकेट, उसके बाद लूडो, और इसके बाद स्नेक्स एंड लैडर की। तो इस वीडियो में हम इसी गेम के बारे में बात करेंगे, कैसे इस गेम को डाउनलोड करना है और कैसे इस गेम को खेलना है, क्या क्या नियम्स हैं, क्या क्या कायदे हैं, क्या क्या कानून हैं, सब पर बात करेंगे। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पर सिलेक्ट कर लीजिए, ताकि आपको हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले। और वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा ताकि हमें मोटिवेशन मिल सके। व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप्स आपके लिए अबाउट पेज में अवेलेबल हैं, और एप्लीकेशन का लिंक आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और अबाउट पेज दोनों में ही मिल जाएगा। तो आप वहां से ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए ज्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो का आगाज करते हैं। तो गाइज़ हम आ चुके हैं अपने फ़ोन के स्क्रीन पर और चलेंगे लूडो गेम में। जी हाँ, लूडो गेम में, क्योंकि लूडो में ही इस सांप सीढ़ी गेम को इंक्लूड किया गया है। तो हम लूडो गेम में चलेंगे और देखेंगे कि किस तरीके से इसे खेलते हैं। तो मैं ओपन करूँगा इसे, ओपन करेंगे हम इसे। तो मैं फ़िलहाल इसी गेम में हूँ, क्योंकि जब आप पहली बार इसे ओपन करेंगे आपसे साइन इन कराएगा, और हर बार ओपन करते ही आपको बोलेगा सिलेक्ट योर गेम, लूडो और सांप सीढ़ी का ऑप्शन आएगा। क्योंकि मैं पहले ही रिसेंटली इस गेम को खेल चुका हूँ, इसलिए डायरेक्ट ये इसमें सांप सीढ़ी में खुल गया। तो यहाँ सेम ऑप्शन है, प्ले रोबोट्स, मल्टीप्लेयर, लोकल प्लेयर और ऑनलाइन। तो लोकल मल्टीप्लेयर का आप जानते हैं, मैंने लूडो में बताया हुआ है कि जैसे आपके पास कोई व्यक्ति है, उसके पास फ़ोन नहीं है, तो वो उसके साथ आप खेल सकते हैं। तो मैं यहाँ पर रोबोट्स के साथ आपको खेल के दिखाऊंगा। तो एक ही रोबोट के साथ खेल रहे हैं। तो स्टार्ट करेंगे हम। सांप सीढ़ी तो आप लोगों ने बहुत खेला होगा और बहुत मज़ा आता है। तो यहाँ मेरे को क्या, रोल द डाइस। हाँ, तो रोल द डाइस पे क्लिक करेंगे। यहाँ सारे ऑप्शन वही हैं जो लूडो वाले हैं, तो ऑप्शन मैं नहीं बताऊंगा आपको विस्तार से, सीधे गेम खेलेंगे। आप लोगों ने एक चीज़ नोटिस की होगी, तो आप आप लोगों ने एक चीज़ नोटिस की कि साउंड इसमें बहुत अलग आया, लेकिन साउंड, रियल साउंड ये नहीं है। रियल साउंड जो लूडो में मैंने आपको दिखाया वो है। तो ये कस्टम साउंड है, ये कस्टम साउंड मैंने लगा रखा है। अगर आप में से किसी को भी ये साउंड चाहिए तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, या अबाउट पेज से मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं, तो मैं आपको ये प्रोवाइड करा दूंगा। तो चलेंगे एक बार फिर से अपनी चाल। चलिए 8 से मुझे सीढ़ी, हाँ चलिए मुझे 8 से सीढ़ी मिल गई है और मैं 31 पर पहुंच गया हूँ। ये 6 पर है, मैं 31 पर हूँ। अब मैं 34 पर हूँ, ये 6 पर है। देखेंगे इसकी चाल। अब 11 पे पहुंच गया है। मैं 34 पे हूँ, सॉरी 35 पर हूँ।
from 35 to 41. Robot B's done. Robot B got 6. Robot B moved from 13 to 19. Satyam Gautam's done. Roll a dice. अब मैं एक चीज़ आपको यहाँ दिखा दूँ, गेम तो आपको समझ में आ गया होगा। यहाँ पर Satyam Gautam, 40, snakes are at 46, 49, 62, 64, 74, 89, 92, 95, 99. तो यहाँ पे इसने बताया सांप कहाँ कहाँ पे मिलेगा, किन किन नंबर्स पे। Snakes are at 46, 49, 62, 64. Satyam Gautam, 46 40 19. Roll हाँ this button. 46 49 62 65 आई गेस शायद। और सीडी में आपको बता देता हूँ कहाँ कहाँ मिलेगी। 46, 49, 62, 64. यहाँ सांप मिलेगा आपको 92, 95, और 99. 99। अब सीडी देखिए, Letters are at 21, 28, 36, 51, 71, 78, 87. ये 21 से पहले 8 पे भी आपको लेटर मिलेगी, लेकिन मैं वहाँ उसको क्रॉस कर चुका हूँ इसलिए 8 नहीं बोल रहा है। तो इस तरीके से इस गेम को खेलना है, बहुत ही बेहतरीन गेम है, आप खेलिए और आपको बहुत ही ज़्यादा मज़ा आएगा। और चलिए आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, ताकि आपके फ्रेंड्स को भी इस गेम के बारे में पता चल सके। मिलेंगे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।